रिवर्स का ऑप्शन भी है और फॉरवर्ड का ऑप्शन भी है, इंडिकेटर्स का ऑप्शन भी है, हैजर्ड्स का ऑप्शन भी है ना। अच्छा से वाली आवाज, जैसे जैसे बार डाउन होता जाएगा एक एक पॉइंट यहाँ से, तो ये राइट साइड पे दिया गया, ये कौन सा पेडल है, ये फोल्डेबल है, आप इसको इजीली फोल्ड कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम तमाम रियल जी व्लॉग के व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ हमारे हर दिल अजीज अली भाई। हर दिल अजीज हर दिल अजीज तो हमारे वो सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स हैं जो जी व्लॉग को देखते हैं ना। तो आज भी हम आपके लिए लेके आए एक इंफॉर्मेटिव वीडियो। तो जी व्लॉग के इस चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो के लिंक को अपने तमाम दोस्तों भाइयों और बहनों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि हो सकता है कि आज की इस वीडियो से किसी दूसरे का फायदा हो जाए। तो आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो आ चुकी है पाकिस्तान के अंदर अली खान ऑटो कंपनी पे रियल जी व्लॉग यूट्यूब चैनल पे आप देख रहे हैं Q70 मॉडल, जो कि 3 व्हील स्कूटी है। मैं तो बैठ के इसका इस्तकबाल करूंगा। अली खान ऑटो कंपनी पे आप आ सकते हैं और इसकी बुकिंग्स करवा सकते हैं। इस टाइम पे ये बुक करवाएंगे आप और आपको इंशाल्लाह इसी वीक के अंदर मिल जाएगी। रिवर्स और फ्रंट ऑप्शन के साथ अब आपको मिलेगी। एक चार्ज में आप 80 to 100 किलोमीटर इसको इजीली राइड कर सकते हैं। रिवर्स का ऑप्शन भी है और फॉरवर्ड का ऑप्शन भी है, इंडिकेटर्स का ऑप्शन भी है, हैजर्ड्स का ऑप्शन भी है और 2 बंदे इस पे इजीली बैठ सकते हैं। साथ में आपका बेबी बॉय या बेबी गर्ल भी बैठ सकते हैं। तो 3 बंदे आप बिठा के इसको इजीली राइड कर सकते हैं। तो अभी आए अभी पाए अली खान ऑटो कंपनी पे रमजा की 3 व्हील स्कूटी Q70 मॉडल नेम है और इसकी प्राइस आगे चल के बताएंगे। सबसे पहले आपको बताते हैं इसका मीटर का डिजिटल डिस्प्ले। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसको ऑन किया हुआ है। यहाँ पे आपको इसके बैटरी के बार्स नजर आ रहे होंगे, एम्प्टी और फुल। इस टाइम पे ये फुल बार्स है। जैसे जैसे बार डाउन होता जाएगा एक एक पॉइंट यहाँ से हाइड होता जाएगा। किलोमीटर पर आवर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है 35 to 45 किलोमीटर पर आवर टॉप स्पीड है और एक चार्ज में जैसा कि मैंने आपको बताया 80 to 100 किलोमीटर इसको राइड कर सकते हैं। इसी के अंदर आपको 3 मोड्स मिलेंगे जो कि राइट हैंड साइड में हम आपको बताने वाले हैं, मोड 1, 2 और 3। जब आप इसको 1 पे करके चलाएंगे फ्रेंड्स तो ये कम स्पीड के अंदर चलेगी और कम पावर कंज्यूम करेगी बैटरीज की। जब आप 2 पे करके इसको राइड करेंगे बैटरी की पावर भी ज्यादा कंज्यूम करेगी और ज्यादा स्पीड में चलेगी। इसी तरह जब आप 3 पे करके इसको चलाएंगे तो ये ज्यादा बैटरी की पावर कंज्यूम करेगी और ज्यादा स्पीड आपको इसमें मिलने वाली है। इसके अलावा राइट हैंड साइड पे आपको इसके लाइट्स का ऑप्शन मिलेगा, लाइट डिम, लाइट फुल, और इस फुल लाइट के अंदर भी लेफ्ट साइड पे आपको दिखाते हैं हाई और लो का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। इसके अलावा बहुत ही ब्राइट क्रिस्टल इंडिकेटर्स हैं और इन इंडिकेटर्स की आवाज उससे भी ज्यादा है, मेरी आवाज से भी ज्यादा है। मैं आपको सुनवाता हूं, है ना अच्छा से वाली आवाज। तो ये आ गया है पाकिस्तान के अंदर रमजा का Q70 मॉडल, जिसकी ओवल शेप के अंदर आपको साइड क्रिस्टल इंडिकेटर मिलेगा। और मैं इसकी आवाज को बंद कर रहा हूं क्योंकि बहुत ही इसका नॉइस है आवाज का। स्कूटी का कोई शोर नहीं है क्योंकि ये इलेक्ट्रिक है और जैसा कि मैंने बताया 4 से 5 घंटे आप इसको चार्ज करके 80 to 90 किलोमीटर इजीली राइड कर सकते हैं। इसके अलावा हॉर्न का ऑप्शन भी है इसके अंदर। मजीद डी और आर ड्राइव और रिवर्स का ऑप्शन भी है, वो भी आपको बताता हूं। जब आप इसको लेफ्ट साइड पे डी पे करेंगे तो ये आगे की जानिब चलेगी और जब आप इसको आर की तरफ प्रेस करेंगे तो ये अब आपको रिवर्स की चस भी देगी। और आज का रिव्यू एक पिंडी बॉय बना रहे हैं तो आज पिंडी बॉय वाला टच भी आना चाहिए हमारे रिव्यू में, तो इसलिए मैं ऐसे टिपिकल और कॉमन वर्ड्स यूज कर रहा हूं। जो ये जानना चाह रहे होंगे कि तो ये राइट साइड पे दिया गया ये कौन सा पेडल है। ब्रेक इसकी आपको पाँव में भी ऑप्शन मिलता है। पाकिस्तान में ये वाहिद ऐसी स्कूटी है जिसमें इसकी जो ब्रेक्स है उसके लिए आपको 3 ऑप्शन मिल रहे हैं। एक तो राइट हैंड साइड पे ऊपर ये फ्रंट ब्रेक है, ये वाली जोन सी है इसकी रियर ब्रेक है, जो पिछली ब्रेक होती है। जो हाथ से नहीं यूज करने के आदि या जो हाथ से नहीं यूज करना चाहते वो पाँव का इस्तेमाल कर सकते हैं। और लेफ्ट हैंड साइड पे ये जो ब्रेक है ये भी बेसिकली रियर ब्रेक है। जो हाथ से यूज करना चाहते हैं वो यहाँ से यूज करेंगे और जो पाँव से यूज करना चाहते हैं वो यहाँ से यूज करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं बैठ के दिखाता हूं। मैं यहाँ पे इजी बैठा हुआ हूं और मेरे पीछे भी कोई बैठ सकता है इजीली। इसके अलावा हमारे पास यहाँ पे भी एक स्पेस है, यहाँ पे भी कोई बेबी बॉय और गर्ल कोई बच्चा वगैरह बैठना चाहे तो वो भी बैठ सकता है। और ये फोल्डेबल है, आप इसको इजीली फोल्ड कर सकते हैं अगर यहाँ पे किसी बच्चे ने नहीं बैठना। मजीद यहाँ पे आपके पास ये जो स्पेस है आप अपने साथ सामान वगैरह भी इजीली कैरी कर सकते हैं। इसके साथ मिलता है आपको हुक, यहाँ पे आप अपने साथ कोई जो ग्रोसरी स्टोर से सामान लिया हुआ वो हैंग भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपना मोबाइल वगैरह इजीली रख सकते हैं। चार्जिंग के लिए आपको यहाँ पे फ्रेंड्स पोर्ट भी नजर आ रहा होगा, आप ड्यूरिंग राइड अपने सेलफोन्स वगैरह को चार्ज भी कर सकते हैं। राइट हैंड साइड पे क्या ही खूबसूरत इसकी
रिंग शेप जो की है बहुत ही खूबसूरत है, और यहाँ पे जो इग्निशन स्विच है वो भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी का इसमें आपको मिल जाता है। इसके अलावा आपको इसके अंदर रिमोट मिलता है। अगर आप रिमोट से स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप इस स्कूटी को रिमोट से भी स्टार्ट कर सकते हैं। स्टार्ट करने के लिए इस इलेक्ट्रिक बटन को आपने 2 टाइम प्रेस करना है और ये स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी इस बटन को 2 टाइम प्रेस करके आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। ये मैंने इस इलेक्ट्रिक बटन को 2 टाइम प्रेस किया और आपकी स्कूटी स्टार्ट हो चुकी है। आप इसको स्टार्ट करें और जहां भी लेके जाना है इसको लेके जा सकते हैं। मजीद इसमें जो हमारे पास बटन है लॉक और अनलॉक का, आप इसको इजीली लॉक और अनलॉक भी कर सकते हैं। तो ये तमाम फीचर्स आपको स्कूटी के अंदर मिलने वाले हैं। अब आपको दिखाते हैं स्टोरेज स्पेस। आप तो अपने साथ सामान यहाँ पे भी कैरी करते होंगे, इसके अलावा कोई सेंसिटिव या मामलात वाला सामान भी अगर कैरी करना चाहें तो उसके लिए भी आपको एक अच्छा ऑप्शन मिल जाएगा। सीट के नीचे आपको अच्छी खासी बड़ी स्टोरेज स्पेस मिलती है। जैसा कि मैंने आपको बताया रमजा का ये मॉडल है, तो रमजा का ही नेम प्रिंटेड आपको चार्जर मिलेगा। इस चार्जर की भी 6 मंथ्स की आपको वारंटी मिल जाएगी। 4 to 5 आवर्स आप इसको चार्ज करके इजीली 80 to 100 किलोमीटर राइड कर सकते हैं। चार्जर कहाँ लगेगा आए आपको बताते हैं। यहाँ पे है इसका चार्जिंग पोर्ट फ्रेंड्स। आप यहाँ पे इसको प्लग इन करेंगे जैसे आप अपने सेलफोन के चार्जर्स को लगाते हैं उनकी पिंस, और आम जहाँ पे सॉकेट उस स्विच में इसका चार्जर लगाना है जहां पे आप अपना सेलफोन इजीली चार्ज करते हैं। इसके लिए कोई आपको हैवी किस्म का स्विच सॉकेट वगैरह नहीं चाहिए। आम स्विच के ऊपर जहां पे आप 220 वोल्ट करंट आ रहा होता है, जहां पे आप इवन दैट अपने सोलर पैनल से चार्ज करना चाहें या फिर आप यूपीएस पे चार्ज करना चाहें, इजीली चार्ज इसको कर सकते हैं। चार्जर के बाद चार्ज करने के बाद आप इसको वापस सीट के अंदर भी रख सकते हैं, और सीट के अंदर आप इसको रखने के बाद इसको इजीली लॉक भी कर सकते हैं। जो भी आपका सामान इसके अंदर पड़ा होगा वो बिल्कुल सेफ एंड साउंड होगा। बैक रेस्ट भी इसमें हमें मिल जाती है। पीछे कोई बैठा हुआ है, कोई बच्चा बैठा हुआ है तो उसको सपोर्ट के लिए बैक रेस्ट मिल जाती है। इसके अलावा ये जो इसकी साइड पे दिया गया एल्यूमिनियम मटेरियल है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी और मटेरियल आपको इसके अंदर मिल जाता है। राउंड शेप में जो आपको इसमें लाइट मिलती है, तो हर दिल पसंद रमजा के जो हर्ट्स है, रमजा की यारी सब पे बारी वैसी मशहूर है, तो इसके ऊपर 2 हर्ट्स बने हुए हैं। राउंड शेप में आपको इसकी लाइट मिलती है, और अगर मैं ब्रेक प्रेस करूं तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ्लैशिंग ग्लोइंग लाइट भी मजीद आपको मिल जाती है, जो कि ब्रेक प्रेस करने पे आपको नजर आएगी। इंडिकेटर्स अगर ऑन करूं तो आप देख सकते हैं इंडिकेटर की आवाज तो बहुत है। लेफ्ट और राइट साइड के ऊपर एलईडी इंडिकेटर्स आपको इसके अंदर मिलते हैं, और वो भी बहुत ही मजे के हैं। इसके अलावा इसकी मोटर को बड़े अच्छे से कवर किया हुआ है। जहां पे पानी वगैरह भी अगर कोई जाए तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि इसकी मोटर जो है वो वाटर प्रूफ है। लेकिन कुछ ऐसी कंपनीज है जिनके कुछ मॉडल्स यहाँ से कवर नहीं होते और मोटर दिख रही होती है और बहुत बुरे इंप्रेशन पड़ रहा होता है। नंबर हमारा ये वाला नहीं है, हमने नंबर अपना अली खान ऑटो कंपनी का अपडेटेड करवा लिया है, तो इसलिए मैं आपको नहीं दिखा रहा। 0315550747 हमारा ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर है। आप उस पर कॉल मैसेज करके मजीद डिटेल्स हासिल कर सकते हैं। एम्पेयर की ग्राफीन बैटरीज इंस्टॉल की गई हैं, जो कि आपको 1.5 ईयर वारंटी के साथ मिलती है। अगर इसकी बैटरीज में किसी किस्म का कोई इशू आता है तो फ्री ऑफ कॉस्ट रिप्लेस कर दी जाएंगी। बैटरीज की लाइफ की बात करें तो 3 to 4 ईयर आपको इसकी बैटरीज की लाइफ मिलती है 1000 चार्जिंग साइकिल्स के साथ। मजीद अगर मोटर की बात कर लीजिए, जो कि यहाँ पे रियर व्हील में इंस्टॉल होती है, तो वो 650 वॉट की इसके अंदर मोटर इंस्टॉल की गई है। 2 बंदे भी इसके ऊपर इजीली बैठ के राइड कर सकते हैं, और ये अच्छा खासा लोड बर्दाश्त कर सकती है। वेट के ऊपर अगर बात कर लीजिए तो ये मैक्सिमम वेट 250 to 300 kg वेट भी अपने साथ बियर कर सकती है। फ्रंट के ऊपर अगर हम आपको बताएं जिशान भाई अपने व्यूअर्स को, तो फ्रंट पे राउंड शेप में बहुत ही खूबसूरत हमें इसके अंदर प्रोजेक्टर लाइट मिलती है, जो कि राउंड शेप में है। 1 लेंस प्रोजेक्टर लाइट और बहुत ही ब्राइट लाइट है। अगर हम आपको फ्रेंड्स दिखाएं इसकी लाइट तो आप देख नहीं सकेंगे, बहुत ही ज्यादा इसकी लाइट जो है वो ब्राइट है। आप देख सकते हैं कि इसकी लाइट कितनी ज्यादा ब्राइट है, और साथ में दिए गए जो इसके क्रिस्टल जो ये पैटर्न दिया गया है वो भी ग्लोइंग करता हुआ आपको नजर आएगा। टायर रिम की साइज की बात अगर कर ली जाए तो फ्रंट पे आपको इसका जो टायर रिम साइज मिलता है वो 8 इंच है। फ्रंट पे आपको हब ड्रम ब्रेक मिलती है, और बैक पे भी आपको ड्रम ब्रेक का ऑप्शन इसमें मिल जाता है। 2 बंदे इसको इजीली बैठ के राइड कर सकते हैं। कोई गियर नहीं है इसके अंदर, कोई क्लच नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई पेट्रोल नहीं डलवाना, जीरो मेंटेनेंस, किसी मैकेनिक के पास नहीं लेके जाना, कोई किसी किस्म की ट्यूनिंग वगैरह नहीं करवानी। 3 व्हील स्कूटी को आप इजीली राइड कर सकते हैं। अभी अली खान ऑटो कंपनी सर्कुलर रोड रावलपिंडी पे आके इसको परचेज कर सकते हैं। इस स्कूटी की जो प्राइस है वो 2,55,000 रुपीज है।
फर्स्ट 10 जो हमारे बायर्स होंगे फर्स्ट शिपमेंट में, उनको हम 5000 रुपीज का डिस्काउंट देने वाले हैं। अली खान ऑटो कंपनी, सर्कुलर रोड, रावलपिंडी, 0315550507 हमारा व्हाट्सएप नंबर है। दुआ में याद रखिएगा। मुझे और दुशान भाई को इजाजत दें, अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।